हेलो दोस्तों, मैं अक्षय आपका स्वागत करता हूँ लर्निंग गुरु इस यूट्यूब चैनल पे। तो मैंने आपके लिए एक नई अकाउंटिंग की सीरीज़ स्टार्ट किया है जो है कॉस्ट अकाउंटिंग। मैं इस वीडियो सीरीज़ में आपको कॉस्ट अकाउंटिंग की वीडियो प्रोवाइड करूँगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो देखना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और सीखिए कॉस्ट अकाउंटिंग कैसे की जाती है। मैं आपको इस वीडियो में कॉस्ट अकाउंटिंग का बेसिक इंट्रोडक्शन बताऊंगा। इसमें मैं आपको कॉस्ट अकाउंटिंग का मीनिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग का नेचर, कैरेक्टर फीचर्स एंड ऑब्जेक्ट, इन सभी बातों के बारे में बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो की मीनिंग ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग से। तो जैसे कि इसके नाम से कुछ हमको पता चलता है कि कॉस्ट अकाउंटिंग कॉस्ट कोऑर्डिनेट करता है। मीन्स इस अकाउंटिंग में कॉस्ट, जो प्रोडक्शन से रिलेटेड जो कॉस्ट होती है, लागत बोलते हैं जिसे, इसके बारे में कॉस्ट अकाउंटिंग स्टडी करता हूँ या फिर इसके बारे में कॉस्ट अकाउंटिंग में स्टडी की जाती होंगी। तो देखते हैं इसके मीनिंग को। तो दोस्तों, इसमें लिखा है The process of accounting for cost from the point at which expenditure is incurred or committed to the establishment, its ultimate relationship with cost centers and cost units। इसमें बोला गया है कि कॉस्ट अकाउंटिंग एक कॉस्ट सेंटर में और कॉस्ट यूनिट के रिलेशनशिप को बताता है। मींस जो बिजनेस में कॉस्ट और एक्सपेंडिचर होते हैं, इनकी जो स्टडी की जाती है या जो अकाउंटिंग की प्रोसेस जिस अकाउंट में की जाती है उसे कॉस्ट अकाउंटिंग कहा जाता है। द टर्म कॉस्ट अकाउंटेंसी इंक्लूड्स कॉस्टिंग एंड कॉस्ट अकाउंटिंग। दोस्तों, जो हमारा कॉस्ट अकाउंटेंसी है ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है कॉस्टिंग और दूसरा है कॉस्ट अकाउंटिंग। ये दोनों टर्म्स अलग अलग है दोस्तों, जिसे हम आगे वाली वीडियो में देखेंगे दोस्तों। इट पर्पस आर कॉस्ट कंट्रोल एंड प्रॉफिटेबिलिटी। इसका अकाउंटिंग को करने का या इस अकाउंटिंग को अडॉप्ट करने का रीज़न जो होता है दोस्तों, एक होता है कॉस्ट कंट्रोल और दूसरा होता है प्रॉफिटेबिलिटी। कि बिजनेस में कॉस्ट को कंट्रोल किस तरह से किया जाए या बिजनेस के प्रॉफिट को कैसे बढ़ाया जाए, ये कॉस्ट अकाउंटिंग को सीखने को मिलता है दोस्तों। दोनों का अल्टीमेट इफेक्ट एक ही होता है। जैसे कि अगर कॉस्ट को कंट्रोल किया जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है, अगर प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाना हो तो कॉस्ट को कंट्रोल करना पड़ता है। अगर हम, और ये दोस्तों हमारी डिसीज़न मेकिंग की पावर को इंक्रीज़ करने का काम करता है। अगर बिजनेस में कॉस्ट कंट्रोल और प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी तरीके से हो तो हम बिजनेस में लिए जाने वाले सभी जो डिसीज़न होंगे मैनेजमेंट के, वो सही तरीके से और सही लिए जा सकते हैं दोस्तों। इसलिए किसी भी बिजनेस में कॉस्ट अकाउंटिंग बहुत इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों। आई होप आपको कॉस्ट अकाउंटिंग का मीनिंग समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बात करते हैं नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग के बारे में, कि हमारे कॉस्ट अकाउंटिंग का नेचर क्या है और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो देखते हैं इन सभी को वन बाय वन। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, कॉस्ट अकाउंटिंग इज़ अ स्पेशल ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग हैविंग इट्स ओन स्पेसिफिक सिग्निफिकेशन बेस्ड ऑन डबल एंट्री सिस्टम। जैसे कि बोला है कि कॉस्ट अकाउंटिंग एक अकाउंटिंग की एक स्पेशल ब्रांच है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि अकाउंटिंग की अलग अलग ब्रांचेस होती है, जैसे कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गया, मैनेजमेंट अकाउंटिंग हो गया। ठीक उसी तरीके से एक और ब्रांच है अकाउंटिंग की जो हम पढ़ रहे हैं, कॉस्ट अकाउंटिंग। ये इसका एक अपना एक स्पेसिफिक सिग्निफिकेशन है, मीन्स ये अपना अलग अस्तित्व रखता है और ये डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो करता है। जैसे कि आपको सबको पता होगा कि डबल एंट्री सिस्टम क्या होता है। जब किसी ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट होते हैं, एक डेबिट होता है और एक क्रेडिट होता है, तो उस सिस्टम को डबल एंट्री सिस्टम कहा जाता है। नेक्स्ट है, इट सर्टेन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विस थ्रू द प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन, एनालिसिस एंड रिकॉर्डिंग। जो कॉस्ट अकाउंटिंग होता है वो एक प्रोडक्ट की और एक सर्विसेज की कॉस्ट निकालने के लिए
मदद करता है दोस्तों। इसमें वह क्लासिफिकेशन, एनालिसिस और रिकॉर्डिंग इनके थ्रू प्रोडक्शन की और सर्विसेज की कॉस्ट को डिटरमाइन करता है। नेक्स्ट है इट डिटरमाइंस द कॉस्ट ऑफ अनकम्प्लीटेड वर्क्स और जॉब। दोस्तों इसके अंतर्गत जो काम या फिर जो रॉ मटेरियल होता है, जो बचा हुआ होता है, इसको डिटरमाइन करने का, निर्धारण करने का, उस जॉब्स को निर्धारण करने का काम कॉस्ट अकाउंटिंग करता है। नेक्स्ट है द एक्सटेंसिव use of the system involves application of statistical data, control methods and techniques, and determining profitability। कॉस्ट अकाउंटिंग यह स्टैटिस्टिकल डाटा, कंट्रोल मेथड्स, टेक्निक्स और प्रॉफिटेबिलिटी को डिटरमाइन करने का काम करता है, या फिर हम बोल सकते हैं कि ये एक सिस्टम होता है। नेक्स्ट है द सिस्टम प्रोवाइड्स मेजर ऑफ कंट्रोल एंड गाइडेंस फॉर वेरियस लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। कॉस्ट अकाउंटिंग ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो कंट्रोल करने और गाइडेंस करने का काम करता है, और इससे कि हमारे मैनेजमेंट के जो भी काम होते हैं एक अच्छे लेवल में किए जाते हैं। नेक्स्ट है हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। अगर कॉस्ट अकाउंटिंग हमारी अच्छी हो, हमको प्रोडक्शन से रिलेटेड सभी बातें समझ में आ रही हो, हम कॉस्ट को कंट्रोल कर रहे हो, प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज़ कर रहे हो, तो जो हमारा डिसीजन मेकिंग का पावर होता है वो इंक्रीज़ होता है, और एक अच्छे डिसीजन मेकिंग को बनाए रखने के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग इम्पोर्टेंस रोल अदा करता है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग के बारे में कि कॉस्ट अकाउंटिंग का स्कोप क्या है। तो देखते हैं इसे वन बाय वन। फर्स्ट, एनालिसिस ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट, सर्विस, जॉब और एक्टिविटीज़। कॉस्ट अकाउंटिंग प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट कि हमको प्रोडक्ट से कितना प्रॉफिट हो रहा है, सर्विस से कितना प्रॉफिट हो रहा है, जॉब से कितना प्रॉफिट हो रहा है, या फिर एक्टिविटीज़ से कितना प्रॉफिट हो रहा है, इसको एनालिसिस करने का काम किया जाता है। नेक्स्ट, एनालिसिस ऑफ प्रोबेबिलिटी ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। जो ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी को एनालिसिस करने में भी कॉस्ट अकाउंटिंग हेल्प करती है, या फिर ये इसका स्कोप होता है। एनालिसिस ऑफ द टाइप एंड नेचर ऑफ कॉस्ट। कॉस्ट के नेचर और टाइप्स को एनालिसिस करने का काम भी कॉस्ट अकाउंटिंग में किया जाता है। नेक्स्ट, एक्सप्लेन ऑफ द केसेस ऑफ वेरिएंस बिटवीन एक्चुअल कॉस्ट एंड स्टैंडर्ड कॉस्ट कि जो एक्चुअल कॉस्ट होती है और स्टैंडर्ड कॉस्ट होती है, इन दोनों के डिफरेंस को एक्सप्लेन करने का काम भी कॉस्ट अकाउंटिंग करता है। मीन्स ये दोनों बातें कॉस्ट अकाउंटिंग का ही पार्ट है। नेक्स्ट, हेल्प्स इन डिटरमाइनेशन ऑफ सेलिंग प्राइस। हेल्पफुल है बोला है दोस्तों कि सेलिंग प्राइस के डिटर्मिनेशन में, अगर प्रोडक्ट को बेचना हो तो उसके लिए सेलिंग प्राइस को डिटरमाइन करना जरूरी होता है, इसमें कॉस्ट अकाउंटिंग हेल्प करता है। नेक्स्ट, एनालिसिस ऑफ द चेंज इन प्रॉफिट एज पर द चेंज इन लेवल ऑफ प्रोडक्शन। प्रॉफिट और प्रोडक्शन का रिलेशन आपस में होता है, जिससे कि प्रॉफिट बढ़ने से प्रोडक्शन भी कभी कभी बढ़ा देते हैं, या फिर प्रोडक्शन के बढ़ने पे प्रॉफिट भी बढ़ जाता है। कुछ ऐसी ही बातों को और ऐसे ही चेंजेस को एनालिसिस करने का काम कॉस्ट अकाउंटिंग के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है एनालिसिस ऑफ द प्रॉफिट और लॉस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन के प्रॉफिट और लॉस को एनालिसिस करने का काम कॉस्ट अकाउंटिंग में किया जाता है। नेक्स्ट है असिस्ट इन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को असिस्ट करने का काम इसमें किया जाता है। नेक्स्ट है प्रोवाइड्स बेसिक फॉर द एप्लीकेशन ऑफ टेक्निक्स ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग। मैनेजमेंट अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग का अल्टीमेट रिलेशन होता है दोस्तों। कॉस्ट अकाउंटिंग मैनेजमेंट अकाउंटिंग को हेल्प करती है दोस्तों। इसकी कुछ टेक्निक्स, मैनेजमेंट अकाउंट की कुछ टेक्निक्स कॉस्ट अकाउंटिंग में होती है दोस्तों। नेक्स्ट है हेल्पफुल फॉर मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस रेंडरिंग ऑर्गेनाइजेशन।
किसी भी मैन्युफैक्चरिंग के लिए या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन की सर्विस को चलाने के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग इम्पोर्टेंट होता है। तो ये था स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग। अब हम आगे देखते हैं ऑब्जेक्ट्स एंड फंक्शन ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग। तो इसके कुछ ऑब्जेक्ट और फंक्शन कुछ इस तरीके से है। फर्स्ट है टू सर्टेन द कॉस्ट पर यूनिट ऑफ द डिफरेंट प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर्ड बाय अ बिजनेस। आप सभी को पता है कि बिजनेस अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है और उन्हें अलग अलग कीमत पर बेचती है। तो पर यूनिट की कॉस्ट को डिटरमाइन करने के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। यानी हम बोल सकते हैं कि कॉस्ट अकाउंटिंग का मेन फंक्शन होता है कॉस्ट पर यूनिट को डिटरमाइन करना। नेक्स्ट है टू एडवाइज मैनेजमेंट ऑन फ्यूचर एक्सपेंशन पॉलिसीज एंड प्रपोज कैपिटल प्रोजेक्ट्स। कॉस्ट अकाउंटिंग का काम होता है कि मैनेजमेंट को एक्सपेंशन पॉलिसी और प्रपोज कैपिटल प्रोजेक्ट्स के बारे में एडवाइस दिया जाए ताकि फ्यूचर में बिजनेस की स्टेबिलिटी बनी रहे। तो नेक्स्ट है टू ऑर्गेनाइज द इंटरनल ऑडिट सिस्टम टू इंश्योर इफेक्टिव वर्किंग ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट। कॉस्ट अकाउंटिंग का थर्ड फंक्शन होता है ऑर्गेनाइज करना इंटरनल ऑडिट सिस्टम को ताकि बिजनेस के अलग अलग डिपार्टमेंट में इफेक्टिव वर्किंग प्लान की जा सके। नेक्स्ट है टू हेल्प्स इन सुपरवाइजिंग द वर्किंग ऑफ पंच कार्ड अकाउंटिंग और डाटा प्रोसेसिंग थ्रू कंप्यूटर्स। कॉस्ट अकाउंटिंग हेल्प करता है, सुपरवाइजिंग करता है कि डाटा को अच्छे से मेंटेन किया जाए यूजिंग कंप्यूटर्स। नेक्स्ट है प्रोवाइड यूजफुल डाटा टू द मैनेजमेंट फॉर टेकिंग डिसीजन। कॉस्ट अकाउंटिंग का एक और ऑब्जेक्ट या एक और फंक्शन होता है कि वो मैनेजमेंट को यूजफुल डाटा प्रोवाइड करे ताकि मैनेजमेंट अच्छे डिसीजन ले सके। नेक्स्ट है टू फाइंड आउट कॉस्टिंग प्रॉफिट और लॉस बाय आइडेंटिफाइंग विथ रेवेन्यूज द कॉस्ट ऑफ दूस प्रोडक्ट्स और सर्विसेज। कॉस्ट अकाउंटिंग का काम ही होता है कि प्रोडक्ट की कॉस्ट निकालना और उस प्रोडक्ट में प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है इसको डिटरमाइन करना। जैसे कि बिजनेस हमको सर्विसेज और प्रोडक्ट देता है और उसके पीछे कुछ कॉस्ट खर्च करता है, तो कुछ कॉस्ट खर्च करने के बाद उस बिजनेस को कुछ प्रॉफिट होता है या फिर कुछ लॉस होता है, इसको डिटरमाइन करने का काम कॉस्ट अकाउंटिंग करती है। नेक्स्ट है टू प्रोवाइड स्पेशलाइज्ड सर्विस ऑफ कॉस्ट ऑडिट in order to prevent the errors and frauds and to facilitate promoted and reliable information to the management। अगर किसी बिजनेस में या फिर किसी कंपनी में कोई गलत एक्टिविटीज़ हो रही है, कुछ गलतियाँ हो रही है, कुछ फ्रॉड्स हो रहे हैं, तो इनको मैनेजमेंट तक इन्फॉर्म करने का काम भी कॉस्ट अकाउंटिंग करता है और इस कॉस्ट अकाउंटिंग के कारण कॉस्ट कंट्रोल किया जाता है और इससे बिजनेस में प्रॉफिट बढ़ता है यानी बिजनेस में प्रॉफिटेबिलिटी बनती है। इसके कारण ही बिजनेस बहुत ही अच्छे से चल पाता है। आई होप आपको इसके ऑब्जेक्ट और फंक्शन भी समझ में आ गए होंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इस वीडियो में मीनिंग ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग, ऑब्जेक्ट एंड फंक्शन ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग, स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग, इन सभी के बारे में सीखा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए दोस्तों, और अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो किसी और तक पहुंचे तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और आपको इस तरीके की कुछ और वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। और आपकी जो भी क्वेरी है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आने वाली वीडियो तक टेक केयर दोस्तों, गुड बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।